गोवर्धन तहसील के आजल गांव में एक विवाहिता ने जहरीले पदार्थ को खांसी और बुखार की दवाई बताकर दो बेटियों को खिला दी, जबकि एक अन्य बेटी ने दवाई खाने से इनकार कर दिया। हॉस्पिटल में उपचार के दौरान विवाहिता सहित एक बेटी की मौत हो गई। मौत की खबर से परिवार में कोहराम मच गया। घटना का कारण गृह क्लेश बताया जा रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक थाना मगोर्रा के गांव आजल निवासी विवाहिता नीरज देवी पत्नी उदयवीर सिंह ने सोमवार की देर शाम करीब 8 बजे गृह क्लेश के चलते जहरीला पदार्थ खा लिया। उसके बाद बेटी ज्योति और गुंजन को खांसी व बुखार की दवाई बताकर खिलाती। अन्य बेटी जिया ने दवा को खाने से मना कर दिया। एक घंटे बाद जब विवाहिता सहित दोनों बेटियों को उल्टियों के साथ तबियत बिगड़ने लगी तो परिजनों ने नजदीकी निजी मेडिकल कॉलेज में भर्ती करवाया। परिजनों ने विवाहिता सहित दोनों बेटियों को उपचार के लिए केएम हॉस्पिटल में भर्ती कराया। मंगलवार की सुबह करीब 4 बजे विवाहिता नीरज देवी और 6 वर्षीय बेटी गुंजन ने उपचार के दौरान दम तोड़ दिया, जबकि ज्योति की हालत गंभीर बताई जा रही है। मां बेटी की मौत के बाद परिजनों में कोहराम मच गया। सूचना पर सौंख चौकी प्रभारी संदीप कुमार ने घटना की जानकारी ली। उन्होंने बताया कि पीड़ित परिवार की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं चाहता। वहीं घटना की जानकारी पर पहुंचे एसपी देहात त्रिगुण विशेन ने बताया कि मां बेटी की मौत हो गई। घटना का कारण पारिवारिक क्लेश प्रकाश में आया है। जांच की जा रही है और क्या कुछ कहा है आपको सीधे सुनवाते हैं। देखिए, मगोरा में एक मामला सामने आया है जिसमें कि एक महिला और उसके एक बेटी उन्होंने जहर खा करके मृत्यु हो गई है। इसके कारणों की जांच की जा रही है। प्रथम दृष्टया इस सामने आया है कि कुछ अपने हस्बैंड से पारिवारिक विवाद था जिसके कारण ये घटना हुई है। बाकी जांच कर रहे हैं, जैसा भी एक फैक्ट होंगे हम आपसे बताएंगे। सर बता रहे हैं कि गेहूं काटने को लेकर हाँ, कुछ यही है कि कुछ गेहूं काटने को लेकर के कि आज नहीं काटोगे कल काटोगे, तो वही मैंने बताया ना कि उसकी जांच की जा रही है, तो जैसा भी होगा हम बताएंगे।